अगर गर्म पानी और ठंडे पानी को फ्रिज में रखा जाए तो गर्म पानी पहले बर्फ बनेगा। फैक्ट नंबर 2, घोड़े खड़े होकर और लेटकर दोनों ही तरह से सो सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, शहद एकमात्र ऐसा भोजन है जो कभी खराब नहीं होता। फैक्ट नंबर 4, चॉकलेट कुत्तों को मार सकता है क्योंकि इनमें थियोब्रोमाइन होता है जो उनके दिल और नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। फैक्ट नंबर 5, महिलाएं पुरुषों की तुलना में लगभग दोगुनी पलकें झपकाती हैं। फैक्ट नंबर 6, शिमला को देश का सबसे जवान शहर माना जाता है क्योंकि यहाँ 55% लोगों की उम्र 16 से 55 के बीच है। सब्सक्राइब करें नई जानकारियों के लिए।